मुल्ला जी रास्ते में जा रहे थे। तभी दो चोर रास्ते में मुल्ला जी को मिल जाते हैं और चोर मुल्ला जी से कहने लगते हैं कि अरे चाचा जी, इस शहर में क्या करने आए हो। तब मुल्ला जी कहते हैं, अरे भतीजे, शहर में इसलिए आया हूँ क्योंकि अपना सर देखवाने आया हूँ हॉस्पिटल में। तब दोनों चोर चाचा जी से कहने लगते हैं कि अरे चाचा जी, बहुत दिन के बाद आए हूँ, चलो मैं आपको होटल खाना खिलाता हूँ। फिर मुल्ला जी चोर से कहते हैं, चलो भतीजे खिलाओ। फिर सभी होटल में जाते हैं और बहुत सारा खाने वाला चीज ऑर्डर कर देते हैं। तब तीनों लोग बैठकर खूब खाते हैं। फिर जैसे पैसा देने चलते हैं वैसे ही एक बहाना मारकर होटल से बाहर भाग जाता है। फिर दूसरा चोर मुल्ला जी को बेवकूफ बनाता है और पैसा लेकर भाग जाता है। तब मुल्ला जी के साथ ऐसा कुछ होता है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तब होटल वाला मुल्ला जी से होटल का सारा प्लेट साफ करवाता है।